पुराने प्राग की गलियों पर गिरती बारिश की बूंदें पत्थरों को शीशे की तरह चमका रही थीं, जिन पर छोटे छोटे डाबों की नियॉन रोशनी झलक रही थी। जुलियन ने अपने कोट का कॉलर थोड़ा और ऊपर खींचा और गली की सीली हुई ईंटों की दीवार से टिककर खड़ा हो गया। उसकी जेब में रखी चांदी की वह नली छाती में किसी ठंडी सच की तरह चुभ रही थी। उसका इरादा उसे चुराने का बिल्कुल नहीं था। प्लान तो सीधा था। अभी लेखागार में चुपके से घुसो, 100 साल पुराने खगोल शास्त्र के नक्शों की डिजिटल कॉपी बनाओ और बिना किसी को खबर हुए निकल जाओ। लेकिन तभी उसकी नज़र क्यूरेटर की मेज पर रखे उस मखमली डिब्बे पर पड़ी। वह खुला हुआ था और उसमें से एक अजीब सी धीमी गूंज निकल रही थी, जो सीधे ज़मीन के रास्ते उसकी धड़कनों तक पहुंच रही थी। डिब्बे के भीतर एक बेर के आकार का कांच का गोला था। उसके अंदर एक गाढ़ा चमकदार धुआं तैर रहा था, जो उसे देखने वाले के हिसाब से अपना रंग बदल लेता था। तभी गली के मुहाने पर एक साया मिला। जुलियन वहीं थम गया। तुम इसे अपने पास नहीं रख सकते। जुलियन गली की संकरी दीवारों से टकराती हुई एक तीखी आवाज़ गूंजी। वह क्लारा थी। स्ट्रीट लाइट की मध्यम रोशनी में आगे जाते आते हुए उसकी हैट के किनारे से पानी की बूंदें टपक रही थीं। उसके हाथ में पीतल की एक पुरानी लालटेन थी। इसकी नीली लौ कांच के पीछे थरथरा रही थी। यह संग्रहालय की संपत्ति है, तुम इसे नहीं ले सकते। नहीं है, और तुम्हारी तो बिल्कुल नहीं। यह कोई पुरानी कलाकृति नहीं है, क्लारा। जुलियन ने सावधानी से एक कदम पीछे हटते हुए कहा, मैंने इसकी गूंज सुनी है। यह एक नक्शा है, उन तारों की चाल का नक्शा, जिन्हें इंसान दूरबीन की खोज से पहले देख भी नहीं सकता था। यह एक याद है, क्लारा ने धीरे से बात काटते हुए कहा, और एक कदम और पास आई। उसकी लालटेन की नीली रोशनी में हवा उड़ती भाप को चमका रही थी। और अगर तुमने इसे यहाँ बाहर खोला तो इसके अंदर जो भी छिपा है वह इस पूरे इलाके के इतिहास को बदल कर रख देगा। जुलियन ने अपने कोट की जेब में हाथ डालकर उस ठंडे चांदी के वायलिन के कुंडे को छुआ। शायद इस शहर को एक नए इतिहास की ज़रूरत है। क्लारा ने लालटेन थोड़ी और ऊपर उठाई। उसकी नीली लौ तेज हो गई। या शायद तुम्हें अतीत में जवाब ढूंढना बंद कर देना चाहिए। छतों पर टपकती बारिश की आवाज़ के सिवा पूरी गली में सन्नाटा छा गया, मानो हर कोई जुलियन के अगले कदम का इंतजार कर रहा हो।